हेलो दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, स्वागत करता हूं संजीत एमबीबीसी चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त संजीत। दोस्तों, सीआरपीएफ ट्रेडमेंट्स का बारे में आज कुछ बताएंगे और उसका साथ साथ बताएंगे जो सीआरपीएफ एससीएम का आप लोग को रिटर्न एग्ज़ाम दे के रखा है उसका रिज़ल्ट के बारे में बताएंगे। और इस वीडियो में पूरा बने रखिए। जो जो दोस्त चैनल पे नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर रखना, जैसा जॉब का रिलेटेड वीडियो आप लोगों के पास सबसे पहले मिलता रहे। दोस्तों, सीआरपीएफ ट्रेडमेंट्स का रिजल्ट के बारे में थोड़ा बताएंगे। जो सीआरपीएफ का ट्रेडमेंट्स का मैं भी बताया था, जो इसी महीना का 20 तारीख के अंदर आप लोगों का रिजल्ट आउट हो जाएगा। क्यों बताया था आप लोग थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, इसी आप लोगों का दिसंबर महीना तक आप लोगों का जो फिजिकल है और आप लोगों का मेडिकल है, ट्रेड टेस्ट है वगैरह, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, पूरा कंप्लीट कराना है। ठीक है, दिसंबर महीना तक आप लोगों का जो रिक्रूटमेंट है वो कंप्लीट होने वाला है। इसीलिए मैं बताया था जो आप लोग का इसी महीना का 20 तारीख का अंदर, सितंबर महीने का 20 तारीख का अंदर में आप लोग का रिज़ल्ट आउट हो जाएगा। लेकिन मेरे को जितना लगता है जो 20 तारीख तक आप लोग का रिज़ल्ट नहीं आउट होने से अक्टूबर महीने का फर्स्ट वीक तक आप लोग को जा सकता है। क्योंकि आप लोग को पता है जो फिजिकल रिज़ल्ट आउट होने का 15 से 20 दिन लग जाता है, 25 दिन भी लग जाता है, जो आप लोग को फिजिकल का तैयारी के लिए टाइम दिया जाता है। तो इसीलिए मैं बताना चाहता हूँ जो आप लोग को लगता है जो इसी से महीना का अंदर 20 तारीख के अंदर आप लोग का रिजल्ट नहीं आउट होने से अक्टूबर महीने का 7 वीक तक आप लोग का सेकंड तो वीक नहीं जाएगा, फर्स्ट वीक तक आप लोग का रिजल्ट आउट होने से तो आप लोग को कम से कम अक्टूबर महीना का लास्ट तक आप लोग को फिजिकल देखने को मिल सकता है। इसीलिए क्योंकि आप लोग को ये भी कंफ्यूज हो सकता है जो सीआरपीएफ का जो एसीएम का जो आप लोग को रिजल्ट आउट हो जाने से तो कुछ हो नहीं। दोस्तों, सीआरपीएफ का जो एसीएम का जो अब होगा टाइपिंग टेस्ट और सीआरपीएफ ट्रेडमेंट का होगा आप लोगों का फिजिकल टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट अलग है, फिजिकल टेस्ट अलग है, इसीलिए और दोनों को एक ही साथ करा सकता है। तो इसीलिए मैं बताना चाहूँगा जो आप लोग जो जो सीआरपीएफ ट्रेडमेंट में आप लोग को रिटर्न एग्ज़ाम देखे रखा है और आप लोगों को कोई टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। आप लोग आराम से आप लोगों का फिजिकल का तैयारी कर लीजिए, कीजिए। क्योंकि फिजिकल के लिए आप लोग को 15 से 20 दिन आप लोग को मिलेगा। जो जो दोस्त फिजिकल का तैयारी नहीं कर रहा है, आप लोग को लगता है जो रिजल्ट आउट होने का बाद आप लोग को फिजिकल का तैयारी कर लोगे तो अलग बात है। जो जो जिसका अंदर जोश जो ज़्यादा है आप लोग कर सकते हैं। जो जो आप लोगों का फिजिकल इतना अच्छा नहीं है, आप लोग को मार्क अच्छा खासा आया है लेकिन फिजिकल आप लोग तैयारी नहीं कर रहे हो, तो उन लोगों के लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है। थोड़ा नहीं, पूरा ही मुश्किल होगा। क्योंकि आप लोग का जो फिजिकल का आप लोग को फोकस नहीं दिया तो आप लोग को तो मुश्किल होगा ही। क्योंकि फिजिकल ऐसा चीज़ है जो आप लोग जो दोस्त है उसके लिए तैयारी नहीं करोगे उसके लिए आप लोग को बहुत मुश्किल होगा। क्योंकि आप लोग का अलग अलग ट्रेड में आप लोग का अलग अलग आप लोग का रिटर्न एग्ज़ाम दिया था, अलग अलग ट्रेड में आप लोगों का अलग अलग आप लोगों का फिजिकल होगा। तो जैसे एग्ज़ाम दिया था आप लोगों का ऐसा एग्ज़ाम का जैसा नहीं होगा। क्योंकि आप लोगों का एग्ज़ाम दिया और मेंटली आप लोगों का स्ट्रॉन्ग, जिसका आप लोगों का मेंटली आप लोगों का लेखा पढ़ा अच्छा है, आप लोगों का मार्क अच्छा खासा लेकर आया गया। लेकिन आप लोगों का लेखा पढ़ा अच्छा है, आप लोगों का फिजिकल अच्छा नहीं होने से आप लोगों को तो बहुत मुश्किल होने वाला है। तो सीआरपीएफ ट्रेडमेंट आप लोगों का जो फिजिकल है आप लोगों को बहुत जल्द आप लोगों को में देखने को मिलेगा। रिजल्ट भी आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिलेगा। और सीआरपीएफ का आपको जो एसीएम का जो आप लोग एचसीएम जो आप लोग का दिया था उसके लिए आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट कराया जाएगा। ठीक है, तो सीआरपीएफ का जो आप लोग को टाइपिंग टेस्ट कराया जाएगा एचसीएम का, और रिज़ल्ट बहुत ही जल्द आएगा। तो आप मेरे को लगता है जो सितंबर महीना इसी महीने का लास्ट तक आप लोगों का तो टाइम ही है, और नहीं तो अक्टूबर का आप लोगों का फर्स्ट वीक तक आप लोग जा सकता है। और आप लोगों का रिज़ल्ट जब तक आउट होगा, आउट होने का कम से कम 15 से 20 दिन या 25 दिन भी लग सकता है। आप लोगों को फिजिकल का डेट दिया जाएगा, तो इसलिए भी आप लोग अच्छी से तैयारी कीजिए। क्योंकि उसका आप लोग सीआरपीएफ का एसीएम का आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा और आप लोगों का सीआरपीएफ ट्रीटमेंट का आप लोगों का रिटर्न एग्ज़ाम नहीं है, आप लोगों का फिजिकल होगा। तो इसीलिए मैं बताना चाहूँगा जो जो दोस्त आप लोगों के लिए फ़िज़िकल का तैयारी नहीं कर रहे हो, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़िज़िकल का तैयारी करो। ठीक है, और मैं भी आप लोगों को बोला था जो रिज़ल्ट आप लोगों को हो जाएगा आप 20 तारीख तक अंदर, लेकिन 20 तारीख तक अंदर अभी तक रिज़ल्ट नहीं आउट होने से आप लोगों को अक्टूबर का फर्स्ट वीक तक आप लोगों को जा सकता है। तो इसीलिए फ़िज़िकल का तैयारी अच्छे से करो। और फिज़िकल में
फिजिकल में जो जो दोस्त क्वालिफाई होगा उसका बाद आप लोगों को लिया जाएगा ट्रेड टेस्ट, और ट्रेड टेस्ट का बाद आप लोगों को मेडिकल करा जाएगा। मेडिकल का बाद आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और साथ साथ आप लोगों का ट्रेड टेस्ट का साथ साथ आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाएगा। तो इसके लिए जो जो दोस्त आप लोग के जो फिजिकल का जो डॉक्यूमेंट्स है, जो आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है जब कराओगे, तो आप लोग जो जो दोस्त का डॉक्यूमेंट आप लोग का अभी तक सही नहीं है, आप लोग डॉक्यूमेंट को सही करा लीजिए, क्योंकि जब तक आप लोगों को जो फिजिकल हो जाएगा उसके बाद आप लोगों को मेडिकल के साथ साथ शायद आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाएगा। तो इसीलिए मैं बताना चाहूँगा, आप लोगों को पता है जो इस बार आप लोगों का जो कट ऑफ ज़्यादा हाई जाएगा। सीआरपीएफ ट्रीटमेंट में बहुत सारा मैं देखा वो कट ऑफ हाई नहीं जाएगा बोल रहा है, लेकिन मेरे को लगता है कट ऑफ हाई जाएगा। सीआरपीएफ ट्रीटमेंट का कट ऑफ हाई जाएगा, क्योंकि इसमें से आप लोग बहुत सारा कैंडिडेट दिया है। इसमें से आप लोगों को फिजिकल को रिटर्न एग्ज़ाम में आप लोगों को ज़्यादा सिलेक्शन करने के बाद भी आप लोगों को फिजिकल में ज़्यादा आप लोगों को बहुत ही हार्ड होगा, ठीक है। तो मेडिकल में तो इतना हार्ड आप लोगों को क्या करेगा नहीं, क्योंकि फिजिकल में आप लोग जो जो दोस्त क्वालिफाई हो जाएंगे, आप लोग उसका बाद आप लोगों को मेडिकल में और ट्रेड टेस्ट में आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एक किया जाएगा। लेकिन मेरे को लगता है जो आप लोगों को ट्रेड टेस्ट में भी आउट किया जाएगा और मेडिकल में इतना ज़्यादा आउट नहीं करा जाएगा। तो उसके लिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए, और आप लोगों का जो फिजिकल है, मेडिकल है और आप लोगों का ट्रेड टेस्ट है, उसका ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए दोस्तों। वीडियो में इतना तक ही है। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलेगा, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।